गुड इवनिंग सर। वेरी गुड इवनिंग जी। जी। ये हमारे एक पेशेंट है वैद्यालय में जो आए हैं, जिन्होंने हमारे से ट्रीटमेंट लिया था फ्रॉम लास्ट 1 मंथ, और इन्हें 1 महीने में इतना रिलीफ है। ये बता मतलब एक पैरामीटर अगर कहा जाए तो इन्होंने बताया कि इनको 100% में से लगभग 80% रिलीफ है सिर्फ 1 महीने के मेडिसिन लेके। तो सर प्लीज़ आप बताइए, थोड़ा अपना अनुभव शेयर कीजिए कि आपने क्या एक्सपीरियंस करा 1 महीने हमसे दवाई लेके। नमस्कार डॉक्टर साहब। नमस्कार जी। मैं 1 महीने पहले आपके पास आया था। मैंने आपको बताया था कि मुझे कफ कोल्ड की बहुत ज़्यादा शिकायत रहती है पिछले 5-6 साल से, और फिर 2-3 साल से जॉइंट्स पेन्स वगैरह भी बहुत हो रहे थे, और एक इसमें नमनेस बहुत ज़्यादा थी, सेंसेशन होता था। तो ये सब मैंने आपको बताया, आपने मेरे को बहुत अच्छी दवाई दी। इस महीने के अंदर मेरे को लगभग 80% क्योर हो गया। घुटनों का दर्द जो है वो भी खत्म हो गया है, और स्वेलिंग थी पहले आपको सूजन? जो स्वेलिंग थी वो भी निकल गई बिल्कुल। और जो घुटना को बंद करने में दिक्कत होती थी आपको, वो कितना परसेंट आराम है उसमें? वो इस पैर का तो बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर, 100%। 100%। उस वाले पैर में इस कैसे वाले थी? में थोड़ा सा स्टिफनेस है। अगर थोड़ी देर ज्यादा 1-2 घंटे खड़ा रहता हूँ तो फील होता है। तो होता है, बट पहले से भी उसमें कितना आराम है? पहले से 80% इसमें बिल्कुल आराम है। ठीक है। जैसा कि आप कोल्ड एंड कफ का बता रहे हैं कि आपको बोलने में आवाज में प्रॉब्लम थी, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस था तो जब आपका। मेरे को कफ कोल्ड होता था तो मेरी आवाज दब जाती थी, आवाज ही भी नहीं निकलती थी। और अभी कैसा है आपका? अभी तो 80% क्योर हो गया, मैं बोल पा रहा हूँ, पहले से बेहतर सुन भी रहा हूँ। तो कफ की वजह से सुन भी नहीं पाता था। सुन भी नहीं पाते थे जी। तो ऑलमोस्ट आपका जो पेन है या जो आपकी समस्या थी जोड़ों के दर्द की, वो 6 साल पुरानी थी। जी। आपका बताना है कि जो आपका एक्सपीरियंस है कि आप 80% रिकवर किए 80%। और कोल्ड एंड कफ भी आपका 6 इयर्स जो बैक था वो भी ऑलमोस्ट ठीक है जी। और कोई अपना एक्सपीरियंस आप शेयर करना चाहते हैं सर विद्यालय के साथ? जी, मैं सजेस्ट करता हूँ कि और लोग भी आएँ यहाँ पे और ट्राई करें अपना। मुझे उम्मीद है कि वो भी अच्छे हो जाएंगे जैसे मैं अच्छा होता जा रहा हूँ। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। वेलकम सर।